तोते के बारे में ऐसी कौन सी बात है जो लोगों को नहीं पता? वे कैंडी की दुकानों में तबाही मचाने में एब्सोल्यूट लेजेंड्स हैं। मेरा विश्वास नहीं करते? सुनो तो, ये एक छोटी सी मिठाई की दुकान है, ठीक है। हर दिन कोई चिल्लाता है, ओए यार एक डेयरी मिल्क देना। दुकानदार घबरा जाता है, कौन चिल्ला रहा है? वह चारों ओर देखता है और ये एक तोता है। दुकानदार पूछता है, पैसे हैं? तोता एकदम कूल होकर, नहीं मेरे मालिक के पास है, मैं तो बस चॉकलेट के लिए यहाँ हूँ। ज्यादा बोल्ड कौन है, पंछी या आदमी? ज्यादा हंसी के लिए बिंदास विशाल को सब्सक्राइब करें।